स्वागत है। आज 960 FP जो बड़ा थ्रेसर है, धान दाने वाला, 15 RPM पे चलाता है और 1800 रुपये पर 1 घंटे में 1800 रुपये लेते हैं और 1500 RPM चलता है। 3 लीटर 4 लीटर तेल खाता है दोस्तों। इसी थ्रेसर से बहुत फ़ायदा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, देखिए 14 RPM पे चल रहा है। थोड़े बाद अपने गाँव में हमारा 15 दिन। हाँ, जाएगा अपन लेना है तो अब जाके अपन से चला जाओ। अरे जाए पंद्रह के लिए राजी गाँव वाले हैं ना, जा ठीक लाइए। हाँ, लावत है बात रहे तब हम कहे तुम बता दे, तुमको पता न होए। अब बगले खाए बात किसान भाइयों, ट्रैक्टर गुरु 20 चैनल पर स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। आप अगर धान को दबाना चाहते हैं, दौराई करना चाहते हैं तो इनसे संपर्क करें। हमारा जो क्षेत्र है सुल्तानपुर है और ये बड़े भाई का थ्रेसर है, हमारे रिश्तेदार हैं। अपना नंबर बताइए। मेरा नंबर है भाई 97 92 92 47 90। एक बार फिर से सुन लीजिए। मेरा नंबर है 97 92 92 47 90। इसी नंबर पे संपर्क करिए, आपको संपर्क होगा, आपका काम होगा। हाँ दोस्तों, अगर आप भी दबाना चाहते हो तो इस नंबर पे संपर्क करें। और धान भी थ्रेसर नहीं फेंकता, अच्छी दौराई करता, घंटे में 1 बीघे से ज़्यादा डाट